मेरा नाम लीना है। मुझे 25-30 साल से बहुत सर्दी रहती थी, ऐसा लग रहा था एलर्जी है। बहुत साल परेशान हुई, दवाई ली, सब कुछ किया, लेकिन ठीक ही नहीं हो रहा था। लास्ट में 2 साल से तो कंटिन्यू सर्दी रह रही थी। फिर एक बार मेरी ननद ने बोला कि ऐसे ईएनटी डॉक्टर को दिखाओ एक बार, फिर पता चलेगा कुछ। तभी बताया, तभी पता चला कि वो हड्डी में कुछ टेढ़ा था, ऐसा कुछ था। सब वो सर्जरी करने के बाद एकदम ठीक हो गया। अभी तो 1 महीने हो गए ऑपरेशन को, लेकिन अभी सर्दी ही नहीं हुई उसके बाद एक बार भी। और नींद कैसी आती है? नींद भी अच्छी हो गई अभी। पहले क्या प्रॉब्लम थी नींद में? पहले नींद मतलब रात में नाक ब्लॉक हो जाता था, फिर मुंह से सांस लेते थे, आवाज़ बहुत आती थी। वो मतलब साथ में सोने वाले की हालत खराब हो जाती थी। आपके हस्बैंड अब बताइए अभी कैसा? हाँ, तो रात में बहुत खर्राटे आते थे, अभी एकदम मतलब साइलेंट हो गया है, कुछ पता नहीं चलता है।